ओके। छोटी आज आज अंडे पर है मछली। अच्छा वीडियो बन रहा है। नहीं पकड़ लो, पकड़ लो, पकड़ लो। ये से ऊपर करके पकड़ी, और ऊपर मेरे को मुंह के पास नहीं आई है। पंछी लेके भागी चली ना, नीचे रख लीजिए वरना वो छूट बना जाएगा। दो ऊपर करिए जरा। तो यार बढ़िया निकाल लीजिए, नीचे रख के वरना छूट ना जाए वहाँ से। इधर रख देना, जरा सीधे करके